Good morning, students, and Jai Hind to all. In today's class, I am going to teach you fifth lesson of General English class 10th named The Sneeze, written by Anton Chekhov. Here is an interesting story of a man who is terribly worried about something he has done. Now we will begin the lesson. First, I am going to read the lesson for you and you have to listen it carefully, and then I am going to explain it. Lesson number 5, The Sneeze. One beautiful evening, एक सुहानी शाम को, इवान चेरेव्योकोव, a minor official, एक छोटा अधिकारी, was sitting in the opera house watching a famous opera. एक छोटा अधिकारी ओपेरा हाउस में, नाटक घर में बैठा एक प्रसिद्ध नाटक देख रहा था. As he sat there, जब वो वहाँ बैठा, he felt extremely relaxed and happy. तो उसने अत्यंत विश्रामपूर्ण और सुखी अनुभव किया. But suddenly his face grew wrinkled. किंतु अचानक उसके चेहरे पर झुर्रियाँ बनी. His eyes rolled and he held his breath. उसकी आंखें घूमी और उसने अपनी सांस रोकी. He took off his glasses, bent forward and achoo, he sneezed. उसने अपना चश्मा उतारा, आगे झुका और achoo, वह छींका. Now sneezing is not prohibited to anyone. अब छींक पर कोई रोक टोक नहीं है. Prohibited means रोक टोक. Peasants sneeze, किसान छींकते हैं. And chiefs of police sneeze, और पुलिस मुखिया भी. And even politicians sneeze, और यहाँ तक कि राजनेता भी. Everyone sneezes, हर व्यक्ति छींकता है. Naturally, Cherevyakov did not feel embarrassed at what he had done. संभवतः चेरेव्योकोव ने जो कुछ भी किया था उसके लिए वह परेशान नहीं हुआ. He wiped his nose with his handkerchief and glanced about him politely. उसने रुमाल से अपनी नाक पोंछी और चारों ओर नजर डाली. To make sure that he had not disturbed anyone by his sneezing. कि उसके छींकने से कोई परेशान तो नहीं हुआ. And he felt deeply ashamed. और फिर उसने गहरे में शर्मिंदगी महसूस की. He saw that an old man who was sitting in front of him was painfully wiping his bald spot. उसने देखा कि उसके सामने एक बूढ़ा व्यक्ति बैठा है और वह गर्दन के पीछे उसकी बाल्ड पैच में गंजी खोपड़ी को कष्ट कर रहा है. एंड द बैक ऑफ हिज नेक विद हिज ग्लव एंड मटरिंग समथिंग. मटरिंग मीन्स बड़बड़ाना. ग्लव्स मीन्स दस्ताने. और उसकी गंजी खोपड़ी को कष्ट कर ढंग से अपने दस्तानों से पोंछ रहा है और कुछ बड़बड़ा रहा है. मटरिंग मीन्स बड़बड़ाना. He was Cherevyakov recognized General Brychlov
of the Department of Highways. चेरेवियोकोव ने उसे पहचाना, वह मुख्य सड़कों के विभाग का जनरल ब्रिजलॉफ था। I sneezed on him. मैंने उस पर छींका। Thought चेरेवियोकोव। चेरेवियोकोव ने सोचा, He is not my chief. वह मेरा मुख्य अधिकारी तो नहीं है, but still it is awkward. I must apologize. लेकिन फिर भी यह भद्दी बात है, मुझे उससे क्षमा मांगनी चाहिए। चेरेवियोकोव cleared his throat. चेरेवियोकोव ने अपना गला साफ किया। Shifted himself forward. और अपने को थोड़ा आगे झुकाया। And whispered in the general's ear. Whispered means फुसफुसाना, और जनरल के कानों में फुसफुसाया। I beg your pardon, your excellency sneezed on you. I accidentally. मैं आपसे क्षमा चाहता हूँ श्रीमान, मैंने आप पर छींका, मैंने दुर्घटनावश ऐसा किया। नेवर माइंड, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं। फॉर हेवंस सेक, एक्सक्यूज मी, आई डिडंट मीन टू। भगवान के लिए मुझे क्षमा कीजिए, मेरा यह मतलब नहीं था। ओ सिट डाउन प्लीज, लेट मी लिसन टू वॉट इज बीइंग सेड। अरे कृपया बैठ जाइए, मुझे सुनने दीजिए कि क्या कहा जा रहा है। चेरेवियोकोव वॉज टेरिबली कन्फ्यूज्ड। चेरेवियोकोव बहुत भ्रमित था। ही स्माइल्ड idiotically and began watching the opera again. वह मूर्खता से मुस्कुराया। idiotically means मूर्खता से मुस्कुराया और फिर से ओपेरा देखने लगा। He looked at the stage but no longer felt happy. उसने स्टेज की ओर देखा पर अच्छा महसूस नहीं किया। Anxiety was beginning to trouble him. चिंता उसे सता रही थी। During the next interval, he approached General Bridgeloff and murmured. अगली विश्रांति पर वह जनरल ब्रिजलॉफ के पास गया और धीमे स्वर में कहा, I sneezed on your excellency, excuse me. मैं श्रीमान आप पर छींका, क्षमा करिए। You see, I did not do it to. आप देखते हैं मैंने इसे इसलिए नहीं किया। Oh, enough of that. I had already forgotten about it, and you keep on at the same thing, said the general impatiently, twitching his lower lip. ओह, बहुत हो गया, मैं उसको पूरी तरह से भूल चुका हूँ और आप भी उसी बात को दोहराए जा रहे हैं। अपने नीचे के होंठ को सिकोड़ते हुए, ट्विचिंग में सिकोड़ना, नीचे के होंठ को सिकोड़ते हुए जनरल ने कहा, He says he has forgotten it, but there is malice in his eyes. Though Chereviokov glancing at the general suspiciously, वह कहता है कि वह उसे भूल गया है, किंतु उसकी आँखों में खोट नज़र आती है। चेरेवियोकोव ने जनरल की ओर शंकास्पद नज़रों से देखकर सोचा, He won't even to speak.
वह बोलेगा भी नहीं। आई मस्ट एक्सप्लेन दैट आई डिडंट मीन इट, दैट स्नीजिंग इज़ अ लॉ ऑफ नेचर। मुझे उसे स्पष्ट करना चाहिए कि मैंने जानबूझकर यह नहीं किया, कि छींक प्रकृति का नियम है। और एल्स ही माइट थिंक आई वॉज स्पिटिंग, अन्यथा वह सोचेगा कि मैं थूक रहा था। स्पिटिंग मीन्स थूकना। इफ ही डजंट थिंक सो नाउ ही विल लेटर, अभी भले ही वह यह न सोचता हो पर बाद में सोच सकता है। ऑन रीचिंग होम, Chereviokov told his wife about the incident. घर पहुंचने पर चेरेवियोकॉफ ने यह घटना अपनी पत्नी को बताई। She was alarmed at first, but when she learned that Bridgelov was not her husband's chief, she felt reassured. वह पहले तो चिंतित हुई, पर जब उसने जाना कि ब्रिजलॉफ उसके पति का चीफ नहीं है तो वह निश्चित हो गई। Still you must go and apologize, she said. He might think you don't know how to behave in society. फिर भी तुम्हें जाना चाहिए, वह उनसे क्षमा मांगनी चाहिए। उसने कहा, वह यह सोच सकता है कि तुम्हें समाज में व्यवहार करना नहीं आता। That's just it, said Chereviokov. I have apologized, but he acted so curiously. हाँ, यही बात है, चेरेवियोकॉफ ने कहा। मैंने माफ़ी मांगी, किंतु उसने बड़े अजीब तरह का व्यवहार किया। He didn't say anything sensible, but then there was no time for conversation. उसने कोई समझदारी की बात नहीं कही, पर बातचीत का समय ही नहीं था। The following day, Chereviokov shaved, wore his new uniform and went to Bridgelov's office to explain things to him. अगले दिन चेरेवियोकॉफ ने शेव किया, अपनी दाढ़ी बनाई, अपनी नई यूनिफॉर्म पहनी और ब्रिजलॉफ के दफ्तर में उसको बातें स्पष्ट करने गया। In the general's reception room, there was a large crowd of petitioners. जनरल के स्वागत कक्ष में बहुत सारे petitioners मीन्स निवेदनकर्ता, बहुत सारे निवेदन करने वाले थे। Sitting at a large table in the center of the room was the general, who had already begun his reception. कमरे के ठीक केंद्र, सेंटर मीन्स केंद्र, केंद्र में एक बड़े टेबल पर जनरल बैठे थे। उनका स्वागत कक्ष पहले से खुला था। After he had interrogated several of the petitioners, the general raised his eyes to Chereviokov. कई निवेदनकर्ताओं से पूछताछ करने के बाद जनरल की आंखें चेरेवियोकॉफ पर उठीं। Yesterday at the Opera House, if you remember, Your Excellency, the little official began. कल ओपेरा हाउस में, यदि श्रीमान को याद हो, उस छोटे अधिकारी ने शुरू किया। I sneezed and accidentally spattered on you. Excuse. मैंने छींका, दुर्घटनावश छींटे आप पर पड़े, क्षमा।
You are talking about the same thing again. What nonsense! What can I do for you? फिर तुम वही बात कर रहे हो, कितनी मूर्खता की बात है, मैं तुम्हारे लिए क्या करूं? Chereviokov turned pale. He won't speak to me, he said to himself. चेरेवियोकोव डर के मारे पीला पड़ गया। वह मुझसे बात नहीं करेगा, उसने अपने आप से कहा। That means he is angry. I must explain the whole thing to him. इसका मतलब है कि वह क्रोधित है और मुझे पूरी बात इन्हें साफ करनी होगी। When the general had finished his interview with the last petitioner and was leaving, जब जनरल ने अपने अंतिम पेटिशनर से साक्षात्कार समाप्त किया और जाने को कहा, Chereviokov stepped up to him and murmured, Your Excellency, if I dare to trouble you, it is only. चेरेवियोकोव उनके पास गया और धीमे स्वर में बोला, श्रीमान, यदि मैंने आपको कष्ट देने का साहस किया, वह केवल I can assure you from a feeling of repentance, I did not sneeze on purpose. Your Excellency must know that. मैं आपको विश्वास दिलाता हूँ। एश्योर करना मीन्स विश्वास दिलाना। मैं आपको विश्वास दिलाता हूँ, एक पछतावे की भावना से मैं जानबूझकर नहीं छींका, श्रीमान को मालूम होना चाहिए। The general made a fearful face and waved his hand in despair. जनरल ने डरावना चेहरा बनाया और अपना हाथ निराशा से हिलाया। See on page number 29. You are simply joking, sir, he said, disappearing behind the door. तुम सिर्फ मजाक कर रहे हो, यह कहकर वह दरवाजे के पीछे से गायब हो गया। Disappear means गायब हो जाना। He says, I am joking, thought Chereviokov, but there is no joke about this at all. वह कहता है कि मैं मजाक कर रहा हूँ, चेरेवियोकोव ने सोचा, पर इसमें मजाक बिल्कुल नहीं है। He is a general and he can't understand what a common man like me is going through. वह एक जनरल है और वह यह समझ नहीं पा रहा है कि मेरे जैसा एक सामान्य आदमी उससे मजाक कर सकता है। I am not going to beg that man's pardon again. मैं अब उससे फिर से क्षमा नहीं मांगूंगा। I will write him a letter, but I will not come here again. मैं एक पत्र लिखूंगा, पर अब मैं यहाँ नहीं आऊँगा। Chereviokov could not stop thinking about the incident as he walked homewards. चेरेवियोकोव घर जाते वक्त भी इस घटना के बारे में अपने को सोचने से नहीं रोक सका। He did not write that letter to the general. He thought and thought. उसने जनरल को पत्र नहीं लिखा, उसने बहुत सोचा, but could not think of anything to write. पर लिखना क्या, वह यह न सोच पाया। He decided to go back to the general the following day and explain everything in person. उसने फिर से जनरल के पास अगले दिन जाने को सोचा और हर चीज़ व्यक्तिगत रूप से स्पष्ट करने का निश्चय किया। I came yesterday and troubled your excellency, he mumbled as he faced the general. मैं कल यहाँ आया और श्रीमान को कष्ट दिया, वह
हकलाते हुए कहा। मम्बल्ड मीन्स हकलाना। जब वह जनरल के सामने आया, बट नॉट विथ द आइडिया ऑफ जोकिंग, एज योर एक्सेलेंसी रिमार्क्ड। यह मजाक करने के विचार से नहीं, जैसा कि श्रीमान ने रिमार्क दिया। आई वॉन्टेड टू आस्क फॉर योर फॉरगिवनेस बिकॉज व्हेन आई स्नीज्ड। मैं आपसे क्षमा मांगने आया क्योंकि जब मैं छींका, आई डिड नॉट ड्रीम ऑफ जोकिंग, हाउ कुड आई डेयर डू सच अ थिंग। तो स्वप्न में भी मजाक का विचार नहीं था, मैं ऐसा करने का साहस कैसे कर सकता हूँ। टू जोक वुड बी टू शो नो रिस्पेक्ट फॉर पर्सन्स। मजाक करना दूसरों के प्रति आदर नहीं करना है। गेट आउट, रोड द जनरल सडनली, क्वैकिंग एंड ग्रोइंग रेड इन द फेस। बाहर निकलो, जनरल गुस्से से व लाल चेहरे से गुर्राया। What? whispered Cherevyakov. He was horrified to the general, so angry. क्या? Cherevyakov फुसफुसाया। Whispered means फुसफुसाना। वह जनरल को इतने क्रोध में देखकर भयभीत हो गया। Something seemed to break inside Cherevyakov. He stumbled through door and out into the street. चेरेव्योकोव के अंतस में कुछ टूट गया। वह दरवाजे तक जाने में लड़खड़ाया और बाहर सड़क पर निकला। He could not see or hear a thing and he crawled along the pavement. वह कुछ भी देख सुन नहीं पा रहा था। वह रेंगते हुए फुटपाथ पर निकला। He walked home mechanically, and when he reached there, he lay down on a sofa without taking off his uniform and died. वह पैदल घर आया और जब वहाँ पहुँचा, वह बिना यूनिफॉर्म उतारे सोफे पर पड़ गया और उसकी मृत्यु हो गई, अर्थात वह मर गया। Now on the page down given about the lesson or summary of the lesson in the pink box about the lesson. Are you in the habit of worrying about small things? क्या तुम छोटी छोटी चीज़ों के बारे में चिंता करने की आदत रखते हो? What is it that worries you often? वह कौन सी चीज़ है जो तुम्हें प्रायः चिंतित करती है? Do you have worries that never go away? क्या तुम चिंताओं से कभी मुक्त नहीं हो पाते? What do you do when you are worried too much about small things? जब तुम छोटी छोटी चीज़ों के बारे में चिंतित होते हो तो क्या करते हो? Do your worries sometimes get on your nerves? क्या चिंताएं कभी तुम्हारे मस्तिष्क में तनाव उत्पन्न करती हैं? Glossary: Opera house, theatre where plays are presented. In Hindi, नाट्यगृह. Prohibit: to stop something from being done or used, especially by law. In Hindi, प्रतिबंधित करना. Peasant: a farmer who owns or rents a small piece of land. लघु कृषक. Sneeze: to have air come suddenly and noisily out through your nose and mouth in a way that you cannot control. छींक. That's all for today. Goodbye and have a nice day.